जी, अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं सब फ्रेंड्स? चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं मज़ेदार सा चिकन शवारमा। तो इसके इंग्रीडिएंट्स नोट डाउन कीजिए। ये मेरे पास है ब्लैक पेपर पाउडर, साथ में हमें चाहिए रेड चिली पाउडर, उसके साथ हमें चाहिए चिली फ्लेक्स, कुटी हुई लाल मिर्चें भी और साथ में हम लेंगे इसके साथ सिनेमन पाउडर। आप इसे कूट लीजिएगा या पाउडर बना लीजिएगा। उसके बाद होल स्पाइसेस पाउडर यानी गरम मसाला भी चाहिए हमें। साथ में हम इसमें यूज़ करेंगे जिंजर पाउडर, आप फ्रेश भी यूज़ कर सकते हो, गार्लिक पाउडर भी डाल देंगे, ये भी फ्रेश यूज़ कर सकते हैं आप। साथ में मेरे पास है इस वक्त क्यूमिन पाउडर, आप इसे कूट लीजिएगा या पाउडर फॉर्म में बना लीजिएगा। ये क्लोव पाउडर है, आप इसे वैसे भी ऐड कर सकते हो। पेपरिका ऐड करेंगे, नमक ऐड करेंगे, साथ में हमें चाहिए मिंट फ्लेवर और साथ में हमें चिकन पाउडर। सब चीज़ों को हमने मिक्स कर देना है चिकन के साथ, जो कि मैंने बोनलेस बिल्कुल स्मॉल क्यूब कटिंग लिया था। अच्छे से इसे मिक्स करने के बाद इसके अंदर हम डालेंगे बारबेक्यू सॉस और उसके बाद इसके अंदर हम ऐड कर देंगे क्रीम और योगर्ट मैंने मिक्स करके विस्क कर लिया था, ये हम इसमें ऐड करेंगे और बस आपने इसे मैरिनेट करना है। अगर ओवरनाइट करती हैं वेल एंड गुड, नहीं तो आप इसे 30-40 मिनट्स के लिए मैरिनेट कीजिएगा। फिर आपने वॉक लेनी है, उसके अंदर ऑयल डाल के बस आपने जस्ट इसे फ्राई करते जाना है, बहुत ज़्यादा ऑयल ऐड नहीं करना। और ये देखिए जी, ये अच्छे से ड्राई करना है आपने इसे और ये ड्राई हो गया और हमारा चिकन जो है वो अच्छे से रेडी हो गया। चलिए सॉस बनाना स्टार्ट करते हैं। ताहीनी सॉस बनाते हैं, इसके लिए हमें चाहिए हैंड कर्ड और इसे मैंने विस्क कर लिया था अच्छी तरह से। उसके बाद इसके अंदर हम डालेंगे मायो सॉस, उसके साथ हम इसमें डालेंगे वाइट पेपर, आप इसकी जगह पे ब्लैक पेपर भी यूज़ कर सकते हैं। वाइट पेपर यूज़ करेंगे इसके अंदर, चिकन पाउडर भी ऐड करेंगे इसके अंदर 2 टीस्पून और उसके साथ ही मेरे पास है ये सेसमी सीड्स जो कि मैंने रोस्ट किए हुए थे, रोस्टेड ही आपने इसके अंदर ऐड करने हैं। साथ में हम डालेंगे लेमन जूस इसके अंदर, नमक डालेंगे पर टेस्ट और उसके बाद आपने लेमन के अलावा बाकी सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद आपने ग्राइंड कर लेना जी। तो ये देखिए इस तरह से मैंने पाउडर बना लिया था और उसके बाद हमने मिक्स करनी है योगर्ट के साथ मायो सॉस और फिर ये ताहीनी सॉस डाल के हमने इसे ग्राइंड कर लेना है। तो हमारी एक सॉस रेडी हो गई है, दूसरी रेडी करते हैं रेड सॉस और रेड सॉस के लिए हमें चाहिए कश्मीरी लाल मिर्च। ये देखिए इस तरह से थोड़ी बड़ी फार्म में होती हैं और बिल्कुल ड्राई होती हैं। आपने इसके अंदर डालना है नमक और साथ में हम डालेंगे विनेगर और विनेगर और नमक और पानी डाल के आपने इसे सोक कर लेना है। फिर उसके बाद इसके अंदर हम ऐड करेंगे अनियन स्मॉल साइज़ का, साथ में हम इसमें ऐड कर देंगे ऑयल भी और उसके साथ इसके अंदर हम ऐड करेंगे सोया सॉस और साथ में ऐड करेंगे गार्लिक पाउडर या फ्रेश गार्लिक भी आप यूज़ कर सकते हैं, जो चीज़ भी आपके पास अवेलेबल हो। अब इसकी प्रोसेसिंग क्या होगी कि आपने पानी और नमक और विनेगर के साथ इसे सोक कर लेना है। लाल मिर्चें जो कश्मीरी लाल मिर्चें हैं इसे 20 टू 30 मिनट्स के लिए या ओवरनाइट भी आप इसे सोक कर लीजिएगा। सोक करने के बाद जो है ये इस तरह से हो जाएगी। उसके बाद आपने ब्लेंडर में सब चीज़ों को डाल के अच्छी तरह से ब्लेंड कर लेना। तो लीजिए मज़ेदार सी हमारी रेड सॉस भी रेडी हो गई है। चलिए अपनी थर्ड सॉस रेडी करते हैं और डिप सॉस के लिए हमें चाहिए, हमारे पास है ये मायो सॉस, साथ में हमें चाहिए इसके अंदर डालने के लिए क्रीम और उसके बाद इसके अंदर हम डालेंगे ये मेरे पास है ऑरिगेनो, बहुत कम क्वांटिटी में स्प्रिंकल करेंगे, साथ में चिली फ्लेक्स ऐड कर देंगे, गार्लिक पाउडर भी डालेंगे, शुगर ऐड करेंगे, नमक पर टेस्ट आप डाल सकते हैं। उसके बाद सब चीज़ों को आपने एक बाउल में निकाल लेना है और फिर आपने अच्छी तरह से इसे मिक्स कर देना है। मिक्स करने के बाद जैसे ये मिक्स हो जाएगी इसके अंदर हम डालेंगे लेमन स्क्वीज़ करेंगे, हाफ लेमन स्क्वीज़ करेंगे और अच्छे से इसे मिक्स कर लीजिएगा और उसके बाद स्पाइसेस जो है वो आप अपनी अकॉर्डिंगली एडजस्ट कर लीजिएगा। तो ये देखिए जी हमारी सॉस मज़ेदार सी रेडी हो गई है। लेमन स्क्वीज़ कर देंगे, अगेन इसे मिक्स कर लीजिएगा। तो चलिए वेजेस बनाना स्टार्ट करते हैं। वेजेस के लिए मैंने इन सब वेजेस को कट कर लिया था जूलियन कटिंग में। उसके बाद थोड़ा सा ऑयल डाल के मैंने इसे स्टिर फ्राई कर लिया। साथ में मैंने इसके अंदर
विनेगर ऐड किया, साथ में मैंने नमक डाला, बस आपने इसे सौते कर लेना है। उसके बाद ब्रेड लेंगे हम शवारमा ब्रेड, इसे हम अच्छी तरह से सौते कर लेंगे ताकि ये अच्छे से फ्राई हो जाए। उसके बाद हम इसकी सैम्पलिंग स्टार्ट करेंगे। पहले हम लगाएंगे डिप सॉस इसके ऊपर और उसके बाद आपने इसके ऊपर लगानी है रेड सॉस जो हमने रेडी की थी, और उसके साथ हम इसमें ऐड कर देंगे चिकन जो हमने रेडी किया था। और आपने बहुत ज़्यादा इसे ड्राई नहीं करना। फिर ताहिनी सॉस जो हमने रेडी की थी ये हम इसके ऊपर ऐड करेंगे, और उसके बाद फिर आपने इसके ऊपर ऐड कर देने हैं वेजिस, और साथ में फिर आपने इसे रैप कर देना अच्छी तरह से। तो लीजिए, मज़ेदार सा हमारा शवारमा रेडी हो चुका है। आप इसे प्लेटर फॉर्म में भी सर्व कर सकते हैं, जैसे कि मैंने प्लेटर फॉर्म में भी सर्व करके दिखाया, और साथ में हमने इसे रैप भी कर दिया है। तो ये थी हमारी मज़ेदार सी रेसिपी। आप करिए इसे एंजॉय। मिलते हैं न्यू रेसिपी के साथ। टिल देन, अल्लाह निगहबान।